viewers, as we all know that today is 4 February, so we are going to analyze the Hindu newspaper of 4 February. We will discuss only those articles which are being relevant for the UPSC itself. Okay, so we can save our time. Now let's start. The first one is the Supreme Court allows OPs to take part in the council related to politics. G20 team to meet run of Kutch. Okay, so as we unload that the G20 team, which is being the group of G20 is being getting meted in the run of Kutch in the Gujarat. Next, tax regime wouldn't hit savings, says government. Savings ko hit nahi karenge jo naya tax regime deal. How can a man faked his death for insurance? Okay. Blinken puts off China visit to spy balloon. Okay. Five collegium picked judges to be posted soon. Center. Government response comes after Supreme Court flags delay in appointment to its bench. Court gives center 10 days to clear pending transfer recommendation of High Court and High Court judges and appointments of High Court justice. Okay. It is happening. The five warrants of the appointments are being issued. It goes to the president. It goes to the president by evening. They will be issued. Okay. Here, banking sector remains stable, resilient, says RBI amid Adani imbroglio. Articles are not relevant here. Railways to ramp up booking capacity from 25,000 to 2.5 lakh tickets a minute. Okay. Railway Minister, kaun hai? Ashwin Vaishnaw, theek hai, addressing a press conference on the Union Budget in the New Delhi on Friday. The passenger reservation and ticketing system of Indian Railway will be revamped. Matlab remake kiya jayega, reform kiya jayega, we can say. Theek hai? Union Railway Minister, kaun hai? Ashwin Vaishnaw, on Friday in a post-budget press briefing. Currently, the IT systems of the railway can process bookings for 25,000 tickets in 1 minute. Jo hamare systems hai railway mein, and IT systems, wo abhi keval, we can say, process kar sakte hai 25,000 tickets per minute booking ke saath se, theek hai na? The plan is to augment this capacity to 2.25 lakh. Is capacity ko badha ke kitna karna hai? 2.25 lakh, says the Ashwin Vaishnaw, per minute. This will require a revamp of servers at the back, and Mr. Vaishnaw said the upgradation is expected to be completed by September. The railway receives 4 lakh ticketing inquiries a minute. Okay, we plan to augment capacity to take 40 lakh inquiries a minute, he said. Okay. The Union Budget, the Indian Railways has received an outlay of 2.4 lakh crore, as we have discussed in the budget video, that jo hamari railway hai, theek hai na, Indian Railway hai, wo kitna we can say, kitna usko as a budget mila hai? 2.4 lakh crore, theek hai. So uska kuch percent wo we can say kharch karegi to revamp the ticketing system. Okay. A part of it would be utilized to lay new tracks. For the next year, financial of 2023-2024, the target is to lay 7,000 km. 7,000 km ka jo railway track hai, wo lay kiya jayega under this budget. Okay. Are well on target to achieve the current year target of 4,500 km at 12 km per day. Theek hai? For smooth travel between towns, Vande Metro trains will be launched over shorter distances. Shorter distances के लिए जो Vande Metro trains हैं वो launch की जाएंगी. In a range of 25 से 60 किलोमीटर के बीच में जो distances हैं, जो towns आएंगे उनके लिए Vande Bharat जो trains हैं, rails हैं, उनको launch किया जाएगा. Cities like Sitapur and Lucknow, और we can say Bhubaneswar and
कुत्तक विल बी कनेक्टेड वाया दिस ट्रेन। ये कौन सी ट्रेन है? वंदे भारत ट्रेन। 100 न्यू फ्लाई ओवर्स, ठीक है। ही सेड एफर्ट्स टू लिंक टाउन एंड विलेजेस अक्रॉस रेलवे लाइन्स वर ऑन गोइंग एंड 10,438 फ्लाई ओवर्स एंड अंडर पासेज हैड बीन कंस्ट्रक्टेड। मतलब 10,500 तक के जो फ्लाई ओवर्स और पासेज है वो कंस्ट्रक्ट किए जा चुके हैं, ठीक है ना। दिस इज नॉट अ सफिशियंट नंबर। We plan to construct 1,000 new flyovers and underpasses with a new design element to prevent flooding, Mr. Vaishnav said। ये एक sufficient number नहीं है, हम 1,000 का target और लेके चल रहे हैं for the flyovers and underbridges। On the one station one product scheme, कौन सी स्कीम है? One station one product scheme, okay। Mr. Vaishnav said 594 stalls were operational at 550 stations, ठीक है ना। So 594 जो stall होंगे वो वीकेंड से ऑपरेटेड होंगे एट द 550 स्टेशंस। ओपनिंग अप अ न्यू मार्केट फॉर लोकल आर्टिशियंस एंड वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, दिस इज द स्कीम विल बी एक्सपेंडेड टू 750 स्टेशंस ऑफ ऑल ओवर द इंडिया, ओके। सो दिस इज बीइंग द न्यूज रिलेटेड टू द बजट रिलेटेड टू द रेलवे दैट हाउ इट विल स्पेंड In which way we can say the railway, Indian Railway spent 2.4 lakh crore which is being given by the union to the railway. Now, here is being the news from the city. MCD's executive winning passes, again politics yaar. Here, PT teacher hits attendant with cricket bat. Over 60 rupees parking fee, victim admitted to AIIMS. Parking attendants working in the market say car owners often get abused and flee without paying charges, okay. PT teacher hits attendant with cricket bat over rupees 60 parking fee, victim admitted to AIIMS. Critical है। अब एक पीटी टीचर था, उसने पार्किंग फी देने से मना किया और उसको जो पार्किंग फी ले रहा था उसको मारा भी। कितने रुपए के लिए? केवल 60 रुपए के लिए, ठीक है। और ऐसे बहुत सारे केसेस देखे जाते हैं। और वो बेचारा कहाँ एडमिट है एम्स में, बताओ। कैसे कैसे लोग हैं यार। हाँ ओके। 19 फैमिली शिफ्टेड आफ्टर हाउसेस इन जम्मू कश्मीर वेज डेवलप्ड क्रैक्स, ठीक है। सिचुएटेड ऑन द स्लोप्स विद द चेनाब रिवर, ठीक है, नियर दोदा डिस्ट्रिक्ट ऑफ नई बस्ती वेयर द अर्थ स्टार्टेड स्लीपिंग 4 days अगो, हाउसेज अराउंड 21 स्ट्रक्चर्स डेवलप्ड लार्ज क्रैक्स। ये कहाँ पे हुआ इंसिडेंट्स? नियर द चेनाब रिवर, ठीक है, नियर बाय द चेनाब रिवर। ओके ओके, सो दिस इज नो न्यूज रिलेटेड टू द तिहाड़ जेल दैट इट विल गेट AI पावर सर्वेलेंस सिस्टम, ठीक है ना। हाई टेक ओवरहॉल, 20 AI पावर्ड कैमरास विद बिल्ट इन फेशियल रिकॉग्नाइजेशन टू बी इंस्टॉल, ठीक है। तिहाड़ जेल में 20 से भी ज़्यादा वीकेंस है, 20 AI कैमरा विद फेशियल रिकॉग्नाइजेशन वो इंस्टॉल किए जाएंगे, ओके। कंट्रोल रूम इन ईच वार्ड विद अ कॉलिंग फैसिलिटी, हर एक कंट्रोल रूम में एक एक वार्ड के कॉलिंग फैसिलिटी होगी। स्टाफर्स विल ऑल्सो बी प्रोवाइडेड विद वॉकी टॉकीज टू कम्युनिकेट विद ईच अदर। ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क टू डू अवे विद मैनुअल बिलिंग इन कैंटीन्स, ठीक है ना। ए बायोमेट्रिक सिस्टम विल ऑल्सो बी पुट इन प्लेस टू हेल्प मैनेज रिकॉर्ड, ओके। दीज आर द सम स्टेप विच आर बीन टेकन टू मेक तिहाड़ जेल अपग्रेडेड, ओके। नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड, एक मिनट।
ओके सो हियर इज बीइंग द एडिटोरियल ओके सो अभी तक कोई भी ऐसा आर्टिकल नहीं मिला जो कि रिलेट करता है। एक था रेलवे वाला, ठीक है वही मुझे लग रहा था, उसको मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया और सब की आप हेडलाइन पढ़ सकते हो, ठीक है। इफ़ देयर इज एनी प्रॉब्लम देन यू कैन कमेंट डाउन। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ऑफ द हिंदू विच इज़ बीइंग द एडिटोरियल। द फर्स्ट वन इज़ द लेटर टू सेलिब्रेट लिटल टू सेलिब्रेट इन श्रीलंका एट 75 एंड द अनदर वन इज़ द चार्ज शीट स्क्रूनिटी इज़ नॉट अ केस ऑफ प्राइंग आईज। ओके सो हेयर हेयर इज़ द एडिटोरियल। एडिटोरियल इज Here the editor's name is Jaya Deva Wangonda, who is a emeritus professor of political science University of Colombo, Sri Lanka. ठीक है। Now here controversy looms over Sri Lanka celebration of 75th anniversary of its independence, February 24, 1948। तो 4 फरवरी 1948 को वीकेंसी श्रीलंका आज़ाद हुआ था और उसने अभी 4 फरवरी 1923 को अपना 75वां इंडिपेंडेंस डे मनाया है, ठीक है। नाउ विद अ क्वेश्चन हैविंग बीइंग रेज्ड ऑन वेदर इट इज़ वर्थ वेस्टिंग श्रीलंकन रुपीज़ 300 मिलियन ऑन दिस इवेंट। अब जो श्रीलंकन है उसने 300 मिलियन रुपये खर्च किए हैं फॉर दिस इंडिपेंडेंस इवेंट फॉर द 75th इंडिपेंडेंस ऑफ द श्रीलंका, ठीक है। तो अब ये क्वेश्चन आ रहा है, एडिटर क्वेश्चन पूछ रहा है कि क्या वर्थ है, क्या सही है 300 मिलियन श्रीलंकन रुपीस खर्च करना ऑन दिस इवेंट। नाउ व्हाई हैज श्रीलंकन गवर्नमेंट डिसाइडेड टू हैव एन एक्सपेंसिव ऑफिशियल सेलिब्रेशन। द कंट्री इज़ फेसिंग यूनियस इकोनॉमिक कोलैप्स। हाँ सही बात है, इकोनॉमिक रिसेशन हो रहे श्रीलंका में एंड थाउजेंड्स ऑफ पुअर सिटीजन्स कुड बी फेसिंग स्टार्वेशन। भुखमरी से भी, हज़ार से भी ज़्यादा जो सिटीजन्स हैं वो भुखमरी से पीड़ित हो रहे हैं, ठीक है। सो वाई वेस्ट सो मच पब्लिक मनी वेन देयर इज एब्सोल्युटली नथिंग टू सेलिब्रेट एज अचीवमेंट्स आफ्टर इंडिपेंडेंस। हमने कोई श्रीलंका एडिटर कह रहा है जब श्रीलंकन ने कोई अचीवमेंट ही नहीं किया तो ऐसा क्यों सेलिब्रेट किया जा रहा है, ठीक है। इतना खर्चा क्यों किया जा रहा है पब्लिक मनी का। सही बात भी है कहीं ना कहीं। देयर इज़ अनदर कॉन्ट्रोवर्सी ब्रूइंग टू। नेशन वाइड लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस आर टू बी हेल्ड बिफोर द एंड ऑफ द फेबरी। तो फेबरी के एंड से पहले पहले जो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस हैं नेशन वाइड वो होने हैं, ठीक है ना। बट देयर इज़ डिबेट ऑन वेदर इट इज़ रूडेंट टू सेंड पब्लिक मनी ऑन एन इलेक्शन वाइल ऑल्सो फेसिंग एन इकोनॉमिक क्राइसिस। इट इज़ अ केस ऑफ नैरो इंटरेस्ट ऑफ द रूलिंग एलाइट वर्सेज डेमोक्रेसी एंड पब्लिक वेलफेयर। द प्रेसिडेंट्स ऑफिस हैज़ बीन मेकिंग द क्लेम दैट द ट्रेजरी हैज़ नो मनी to spend on an election which is not an urgent public need, okay. The opposition points out that this is an excuse put out by the ruling coalition to avoid electoral humiliation, ठीक है। Although the elections have been scheduled by the election commission, whether they will be held at all is another issue. Election commission के द्वारा वीकेंड से जो election date है वो तो fix कर दी गई, चाहे वो हो चाहे ना हो। और जो कोएलिशन गवर्नमेंट श्रीलंका कह रही है कि हमें स्पेंड नहीं करना है ऑन द इलेक्शंस, ठीक है ना, इट इज़ नॉट बेनिफिशियल टू स्पेंड मनी पब्लिक मनी ऑन द इलेक्शन, ठीक है। अपोजिशन कह रही है सिर्फ एक चाल है टू ह्यूमिलेट द इलेक्टोरल्स, ओके इलेक्टोरल्स का क्या है ये ह्यूमिलेशन टाइप में, ठीक है। नाउ मीनवाइल द इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन विल गो ऑन एज प्लान्ड इरिस्पेक्टिव ऑफ एब्सेंस ऑफ पब्लिक एंथुसियाज्म। पब्लिक एंथुसियाज्म ही नहीं है लेकिन जो इंडिपेंडेंस डे का सेलिब्रेशन है वो ऑन गोइंग हो रहा है, ठीक है। इज इट नॉट गुड। श्रीलंका 1948 एज एन इवेंट हैज़ हार्डली स्ट्रक अकॉर्ड इन आउटसाइड ऑफिशियल सर्कल। सम ऑफ द रीजन्स आर रूटेड इन श्रीलंका स्पेसिफिक पाथ टू इंडिपेंडेंस, द अदर्स आर लिंक्ड टू वॉट हैज़ बीन अचीव्ड और नॉट बाय द गवर्नमेंट्स आफ्टर द कॉलोनियल रूलर्स लेफ्ट। द मेन पॉइंट इन एनी सेलिब्रेटेड डिस्कोर्स इज द श्रीलंकाज नेशनल हीरोज वॉन पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस फ्रॉम द ब्रिटिश। ओके
without any bloodshed. In the main point is any celebratory discourse is the Sri Lanka. जो अभी एडिटर कह रहा था कोई ऐसी अचीवमेंट ही नहीं है, अब वो कह रहा है जो मेन पॉइंट है इस सेलिब्रेटरी डिस्कोर्स में वो है कि जो श्रीलंका के नेशनल हीरोज थे जिन्होंने इंडिपेंडेंस दिलाई है, ठीक है ना, जिन्होंने पॉलिटिकली इंडिपेंडेंस दिलाई है ब्रिटिश से विदाउट एनी ब्लडशेड, इन कॉन्ट्रास्ट टू अदर कंट्रीज़, जो बाकी कंट्रीज जहाँ पे कुछ लड़ाई दंगे भी हुए, वहीं जो श्रीलंका के पॉलिटिकल वो कह रहे हैं नेशनल हीरोज थे उन्होंने पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस दिलाई श्रीलंका को अंग्रेजों से विदाउट एनी ब्लडशेड विदाउट एनी ब्लड हीटिंग, तो अच्छी बात थी ये, ठीक है. दिस थीसिस ऑफ इंडिपेंडेंस विदाउट ब्लडशेड इज नॉट यूनिवर्सली एडमायर्ड इन श्रीलंका ड्यू टू इनहेरेंट लिमिट्स. रूट्स ऑफ द डिस्कोर्स दैट इज स्केप्टिकल अबाउट सेलिब्रेटिंग इंडिपेंडेंस एज एन इवेंट ऑफ नेशनल प्राइड हैज फोर रूट्स, सिन्हाना नेशनलिस्ट, तमिल नेशनलिस्ट, सोशलिस्ट एंड एकेडमिक. डिस्कोर्स ऑफ दैट द सेप्टिकल अबाउट सेलिब्रेटिंग इंडिपेंडेंस, ठीक है ना, रूट्स क्या हैं इसके. अब वो क्या क्या रूट्स हैं जिसकी वजह से जो इंडिपेंडेंस डे वो एज अ नेशनल प्राइड मनाया जा रहा है, ठीक है ना. उसके चार रूट है, पहला है सिन्हाला नेशनलिस्ट, दूसरा तमिल नेशनलिस्ट, तीसरा सोशलिस्ट, चौथा है एकेडमिक. द सिन्हाला नेशनलिस्ट हैव बीन enraged with the colonial rulers for not granting Sri Lanka complete political sovereignty. They are unhappy with the local nationalist leaders, okay, too, for not having fought for full independence and sovereignty. Their argument is that the Solbury Constitution of 1947 embodied only partial independence and incomplete sovereignty. They are also unhappy that the constitution was secular and did not recognize the special rights of the majority Sinhalese Buddhist. Okay, ये constitution था जो कि लीगन से formulate किया गया था, उसने जो special rights हैं majority Sinhalese Buddhist के उसको recognize ही नहीं किया. Partly inspired by the Indian example, Sinhala nationalists proposed as early as 1952 that Ceylon should be made a republic with a special status of Buddhism and in the constitution. So India से we can say inspired, okay, जो Sinhala nationalists थे उन्होंने Ceylon को क्या बनाया, एक republic बनाया with a special status of Buddhism in the constitution. Now for the Tamil nationalists it was about a fear that the system of the government in place after independence having the potential to ensure majority dominance. Before 1948, their main demand was to balance representation for all minorities in the linguistic to prevent any majoritarian dominance in the government. ठीक है, तो एक balance चाहते थे before the independence. कौन? Minority people of the Sri Lanka. We can say Tamil. However, the independent Constitution gave them only legal protection against discriminatory legislation. On realizing the legislative non-discrimination was a false promise, Tamil leaders begged regional autonomy, which called for a structuring of the post-independence constitutional orders. Okay, the Tamil leaders begged regional autonomy. ठीक है, जब उन्होंने देखा कि ये false statement है, false promise कराया गया है by the constitutional makers. तो उन्होंने अपनी जो रीजनल ऑटोनॉमी है उसको बैकड अप किया, ठीक है ना, फॉर स्ट्रक्चरिंग द पोस्ट इंडिपेंडेंस कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर. ठीक है, द लेफ्ट क्रिटिक शेयर्ड द सिन्हाला नेशनलिस्ट आर्ग्यूमेंट दैट द पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस सिक्योर्ड बाय द लोकल इलाइट्स विद इनकम्प्लीट, आर्ग्यूइंग दैट ओनली द सोशलिस्ट रिपब्लिक वुड इंश्योर फुल पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस एंड सॉवरेनिटी to all Sri Lankans. So the celebration of 1948 was a politically empty exercise promoted by the reactionary political elites. ठीक है ना, politically empty exercise है celebration of 1948. ठीक है ना, कौन किसके द्वारा? political elites के द्वारा. This is the background so why the left parties collaborated with the Sinhala nationalist Sri Lankan Freedom Party of 1970-72 established a socialist democratic republic of Sri Lanka. किसने establish किया था? The left ने, ठीक है ना.
नहीं सिन्हा नेशनलिस्ट ने ठीक है इन 1972 एकेडमिक स्केप्टिसिज्म पार्टी पार्शियली इंस्पायर्ड बाय द लेफ्ट क्रिटिक हैज हाइलाइटेड द इनकम्प्लीट नेचर ऑफ पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस बीइंग लिंक्ड टू द एब्सेंस ऑफ मिलिटेंट एंटी कॉलोनियल मास मूवमेंट ऑफ द इंडिपेंडेंट मूवमेंट फॉर इंडिपेंडेंट श्रीलंका इट आर्ग्यूड दैट द कॉलोनाइज्ड क्लास ऑफ साइलोनिस बोर्गियोनिस हुज लीडर निगोशिएटेड इंडिपेंडेंस वर नेवर कमिटेड टू सर्विंग इकोनॉमिक पॉलिटिकल कल्चरल लिंक्स विद द कॉलोनाइजर्स ओके इट आर्ग्यूड दैट द कॉलोनाइज्ड क्लास ऑफ साइलोनिस बोर्गियोनिस हुज लीडर निगोशिएटेड इंडिपेंडेंस ओके Another point that has gripped the popular consciousness is that collaborationist, ठीक है ना conservatism of the Sri Lankan bourgeoisites, which prevent them from giving leadership to a militant anti-colonial mass movement as in India. In advancing this point, comparisons have been made between the Indian National Congress. Its leaders and its strategy to mass mobilize in nationalist struggle ठीक है तो किससे कंपैरिजन किया गया है INC के साथ जो श्रीलंका की नेशनल पार्टीज थी वीकेंड से उस टाइम पे दस द कल्चरली एंग्लिसाइज्ड एंड कंपरेटर क्लास ऑफ श्रीलंकन इलाइट्स ऑप्टेड टू नेगोशिएशंस रेदर देन फोर्सिंग देम आउट थ्रू अ पॉपुलर स्ट्रगल अ मेजर पॉलिटिकल डिबेट इन श्रीलंका सिंस अर्ली 1950s हैज बीन ओवर द पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क 1950 से जो एक मेजर डिबेट चली आ रही है श्रीलंका में वो किसके ऊपर है पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क के ऊपर ऑफ द इंडिपेंडेंस देयर वॉज मिनिमम कॉन्सेंसस ऑफ द लिबरल डेमोक्रेटिक नेचर ऑफ द ओवरऑल फ्रेमवर्क ऑफ द पोस्ट इंडिपेंडेंस पॉलिटिकल ऑर्डर ठीक है ना इवन द लेफ्ट इंडोज्ड इट विद द केवीट दैट फुल इंडिपेंडेंस एंड सॉवरेनिटी वुड बी अ रियलिटी ओनली अंडर सोशलिज्म ठीक है जो लेफ्ट है उसने क्या कोवेट किया है कि जो फुल इंडिपेंडेंस है वो किसके अंडर है फुल इंडिपेंडेंस जो और सोवेरेनिटी है वो रियलिटी है अंडर द सोशलिज्म सही बात है द मेजर रिफॉर्म आर्ग्यूमेंट्स फ्रॉम द लेफ्ट वर अबाउट मेकिंग श्रीलंका रिपब्लिक एबोलिशन ऑफ द सीनेट द मेजर रिफॉर्म आर्ग्यूमेंट्स जो लेफ्ट ने दिए रिफॉर्म आर्ग्यूमेंट्स उसमें क्या था कि श्रीलंका को रिपब्लिक बनाने के लिए पहला था एबोलिशन ऑफ सीनेट ठीक है ना अ फर्दर स्ट्रेंथनिंग ऑफ द माइनॉरिटी राइट्स उसको स्ट्रेंथ किया जाए ठीक है ना नाउ सिन्हालीज नेशनलिस्ट रिफॉर्म आर्ग्यूमेंट्स हैव इंक्लूडेड मेकिंग श्रीलंका अ बुद्धिस्ट रिपब्लिक ठीक है ना जो सिन्हालीज नेशनलिस्ट रिफॉर्म था इंक्लूडिंग मेकिंग श्रीलंका बुद्धिस्ट रिपब्लिक स्टेट कमिटमेंट टू प्रोटेक्टिंग बुद्धिज्म रिस्टोरेशन ऑफ राइट्स ऑफ द सिन्हालीज बुद्धिज्म ओके एंड द कल्चर एंड द मेकिंग सिन्हाली इज द ऑफिशियल लैंग्वेज मीनवाइल द की तमिल नेशनलिस्ट डिमांड हैज बीन अबाउट द रिस्ट्रक्चरिंग ऑफ द पोस्ट इंडिपेंडेंट स्टेट विद द फ्रेमवर्क ऑफ द फेडरलिज्म टू गिव तमिल द राइट टू रीजनल ऑटोनॉमी ठीक है तो ये जो तीन सेक्शन थे श्रीलंका में सिन्हालीज बुद्धिज्म तमिल ठीक है ना सिन्हालीज नेशनलिस्ट ओके द फर्स्ट रिपब्लिकन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1972 और कौन सा फर्स्ट रिपब्लिक जब श्रीलंका रिपब्लिक हो चुका था तो द फर्स्ट रिपब्लिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1972 ऑल्सो द फर्स्ट मेजर स्ट्रक्चरल रिफॉर्म आफ्टर 1948 के बाद जो मेजर स्ट्रक्चरल रिफॉर्म था कौन सा था द फर्स्ट रिपब्लिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1972 एम्बडीड अ मिक्सचर ऑफ सिन्हालीज नेशनलिस्ट एंड द लेफ्ट रिफॉर्म प्रपोजल्स ठीक है ये क्या एम्बडी करता है मिक्सचर ऑफ सिन्हालीज नेशनलिस्ट और लेफ्ट का जो प्रपोजल था उसको एक एज अ मिक्सचर है ठीक है ना फर्स्ट रिपब्लिक का कॉन्स्टिट्यूशन 1972 बट इट रिफ्यूज टू एकोमोडेट द तमिल नेशनलिस्ट रिफॉर्म डिमांड्स लेकिन उसने जो तमिल नेशनलिस्ट के जो रिफॉर्म डिमांड्स थे उसको रिफ्यूज किया ठीक है अ शॉर्ट लिव्ड पीस इन साउथ एशिया श्रीलंका एक्सेप्शनलिज्म
1948 has been its peaceful non-violent nature. However, a social political peace has been short-lived one. Since the early 1970s, violent confrontations between the state and the citizens have become the rule in the politics. An armed insurgency in Sinhalese society seeking economic and social rights began in 1971. There was a second JVP insurgency from 1987 to 1989, which was also put down quite harshly. The insurgency in the Northern Tamil society began in 1983, seeking autonomy for a Tamil nation. ठीक है, जब तमिल की जो रिफॉर्म्स थे उन्होंने दिए थे, उसको जब अलाउ नहीं किया कॉन्स्टिट्यूशन में, तो उन्होंने इंसर्जेंसी कर दी ऑन द सिन्हालीज. ओके, द ह्यूमन कोस्ट ऑफ स्टेट वर्सेस सिटीजन कॉन्फ्लिक्ट हैज बीन इनॉर्मस विद स्टिल नो ऑफिशियल काउंट ऑन हाउ मैनी परसीडेड. इफ दिस लॉन्ग रिकॉर्ड ऑफ सोशल एंड पॉलिटिकल डिसऑर्डर हैज पोस्ड वेरी शार्प क्वेश्चन अबाउट द मीनिंग ऑफ श्रीलंकाज पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस. ओके, द करेंट क्राइसिस ऑफ इकोनॉमिक कोलैप्स पॉइंट्स टू न्यू क्वेश्चंस अबाउट द कंटिन्यूइंग रिकॉर्ड ऑफ पॉलिसी एंड द गवर्नेंस फेल्योर्स ऑफ द श्रीलंकाज पॉलिटिकल एलाइट्स. द श्रीलंका विच हैड अर्लियर बोस्टेड of one of the best human development achievement is now among the top 10 countries in the world with the highest number of malnourished childrens. ठीक है, जो श्रीलंका जो कि पहले था एक HDI ह्यूमन डेवलपमेंट अचीवमेंट में वन ऑफ द बेस्ट बोस्टेड कंट्री था, वही श्रीलंका अब टॉप 10 कंट्रीज में आ चुका है अंडर द माल नरिश्ड. ठीक है ना, कुपोषित बच्चों में. ठीक है ना, मतलब ऐसी टॉप 10 कंट्री के अंदर आ चुका है जिनके पास हाईएस्ट माल नरिश्ड चिल्ड्रंस है. ठीक है ना, जिस कंट्री में जो चिल्ड्रंस की जो माल नरिश्ड रेट है वो बहुत ज़्यादा है, श्रीलंका उसमें आ चुका है. कहाँ, श्रीलंका ह्यूमन डेवलपमेंट अचीवमेंट से टॉप पे था. ठीक है, वेन ऑल दिस टेकन टुगेदर इट्स अ हॉरेंडस टेस्टिमनी हाउ श्रीलंकाज पॉलिटिकल एंड ब्यूरोक्रेटिक एलाइट्स हैव गिवन सिटीजन्स अ डार्क फ्यूचर. अब ये होता है ना, वही तो अब कंट्री को कुछ ही लोग चला रहे हैं, वही सही नहीं रहेंगे, वही आपस में लड़ाई करते रहेंगे, तो कंट्री के जो नागरिक हैं वो तो अपने आप मतलब अंधेरे में जा रहे हैं ना, उनका फ्यूचर्स तो डार्क में जा रहे हैं. देयर इज़ वेरी जस्टिफिकेशन फॉर एंग्री सिटीजन्स टू आस्क द प्रेजेंट रूलर्स व्हाट मोरल राइट दे हैव वेस्ट मिलियंस ऑफ रुपीज ऑफ पब्लिक मनी टू सेलिब्रेट एन इंडिपेंडेंस द मीनिंग ऑफ विच दे कंटिन्यू टू कंटेस्ट. ठीक है, तो हेयर अब वही एडिटर कहना चाहता है कि जो मिलियंस ऑफ मनी जो कि वेस्ट किए गए, पब्लिक मनी जो कि वेस्ट किया गया है ऑन द वे ऑन द डे ऑफ इंडिपेंडेंस, ठीक है, तो उसका कोई मतलब ही नहीं है. ठीक है ना, उसका क्या ही मीनिंग है, उसको अगर सही जगह लगाते तो कुछ अच्छा होता. क्या दिस इज बीइंग द बैकग्राउंड, पॉलिटिकल बैकग्राउंड ऑफ द श्रीलंका, ये वर्ल्ड पॉलिटिक्स के लिए बहुत ही अच्छा है. ठीक है ना, और क्लास 12th की शायद बुक है वर्ल्ड पॉलिटिक्स, उसमें शायद एक चैप्टर आपको मिले, और क्लास 10th नहीं क्लास 9th क्लास 9th क्लास 10th यार नहीं सॉरी यार क्लास 10th की पॉलिटिक की बुक है, उसमें है ये चैप्टर. ठीक है ना, श्रीलंका सिन्हालीज के बीच में है, वो शायद फेडरलिज्म है मेरे ख्याल से. यस, फेडरलिज्म है, नहीं तो एक मिनट, नहीं फेडरलिज्म नहीं है, वो कुछ और नाम था यार, आई जस्ट लॉस्ट अप इट इन माई माइंड यार, क्या नाम था उसका, अरे उसमें उसका डेमोक्रेसी था क्या यार, अरे जिसमें यार वो अमेरिकन्स का भी है, ब्लैक एंड वाइट का केस है, श्रीलंका केस है, श्रीलंकन तमिल और सिन्हालीज. ओके, तो ये एडिटोरियल था पहला वाला. सेकेंड एडिटोरियल इज़ द चार्ज शीट स्क्रूनिटी इज़ नॉट अ केस ऑफ प्राइंग आइज. इधर एडिटर कौन है, अ फॉर्मर डायरेक्टर ऑफ सेंट्रल ब्यूरो ऑफ CBI के हैं. ठीक है ना, ही टीचेस क्रिमिनल जस्टिस एंड पुलिसिंग एट जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी सोनीपत हरियाणा. ओके, नाउ हेयर द हाईएस्ट कोर्ट ऑफ इंडिया रीच द ऑलमोस्ट लास्ट फ्रंटियर ऑफ ट्रांसपेरेंसी इन इट्स एग्रीइंग टू द लाइव टेलीकास्ट ऑफ सम ऑफ इट्स हियरिंग्स. ठीक है, अ मूव वार्मली वेलकम्ड बाय एक्टिविस्ट क्लैमरिंग फॉर मोर ओपननेस इन द जुडिशियल प्रोसीडिंग्स. अभी जैसा हमने देखा कि ई कोर्ट्स बन रहे हैं, ठीक है ना,
तो जो हाईएस्ट कोर्ट ऑफ इंडिया जो कि सुप्रीम कोर्ट है, उसने ट्रांसपेरेंसी का आखिरी कदम तक पहुंच गया है कि उसने लाइव टेलीकास्ट किया सब कुछ हियरिंग्स का, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट मतलब वेलकम्ड वर्क है बाय द एक्टिविस्ट, मतलब अच्छी बात है, ठीक है ना। ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए जुडिशियल प्रोसीडिंग, मतलब हर चीज़ में ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, ठीक है ना। द चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया स्टेटमेंट दैट द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जजमेंट विल नाउ बी ट्रांसलेटेड इन 4 लैंग्वेज, किस 4 लैंग्वेज में ट्रांसलेट होगी, हिंदी, गुजरात, उड़ीसा, उड़िया एंड तमिल, एज इंग्लिश लैंग्वेज एज इट्स लीगल अवतार इज नॉट कम्प्रीहेंसिबल टू 99.9% ऑफ द सिटीजन्स, इज अनदर स्टेप टूवर्ड्स मेकिंग जुडिशियल प्रोसेस मोर एसेसिबल। तो जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उन्होंने ये डिक्लेयर किया कि जो सुप्रीम कोर्ट की हेयरिंग होंगी अब वो 4 लैंग्वेज पब्लिश की जाएंगी, इंग्लिश में तो रहेगी, साथ ही साथ हिंदी, गुजराती, उड़िया और तमिल में पब्लिश की जाएगी। नाउ अगेंस्ट द बैकड्रॉप अ सुप्रीम कोर्ट प्रोनाउंसमेंट ऑन चार्ज शीट्स अपीयर टू रेट्रोग्रेड, हियर द कोर्ट रूल्ड दैट अ चार्ज शीट फाइल्ड अगेंस्ट एन अक्यूज्ड इन अ क्रिमिनल केस इज नॉट अ पब्लिक डॉक्यूमेंट। सो अगर कोई भी चार्जशीट है जो कि फाइल की गई है अगेंस्ट अ क्रिमिनल, ठीक है, अगेंस्ट इन अ क्रिमिनल केस, तो एक पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं होगा, ठीक है ना, विद इन द मीनिंग ऑफ द राइट ऑफ राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट ऑफ 2005। अंडर दिस एक्ट अगर कोई भी क्रिमिनल केस के अंदर चार्जशीट फाइल की गई है तो वो एक पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं होगी अंडर किसके, RTI, राइट टू इंफॉर्मेशन, ठीक है ना, RTI एक्ट ऑफ 2005। द इंडियन एविडेंट एक्ट therefore the demand that a charge sheet in a criminal case should be uploaded on a public website as soon as it is filed in courts was untenable। so ये जो demand है कि charge sheet criminals की file की जाए upload की जाए public places पर, ये unacceptable है, ठीक है ना। now the order was passed while disposing a petition filed by a public interest litigant activist and journalist। इट इज़ अ स्टेप दैट मे बी व्यूड एज अ सेटबैक फॉर दोज पुशिंग फॉर ग्रेटर ट्रांसपेरेंसी इन द क्रिमिनल जस्टिस एडमिनिस्ट्रेशन एज दिस हैव सेवरल इम्प्लिकेशंस एज फार एज इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिशियल्स एंड विक्टिम्स ऑफ क्राइम आर कंसर्नड contradicting an earlier order. On the face of it, the judgment seems to contradict an order passed by the court where in Youth Bar Association of India versus Union of India of 2016 ये केस था, ठीक है ना, it directed that the first information report FIR in any case should be on the relevant investigating agency's website within 24 hours of registration. So जो FIR की जो report है वो under 24 hours जो भी उस FIR से डील कर रहा है, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है, उसकी वेबसाइट पे वो पब्लिश होना चाहिए, ठीक है। तो इस केस का ये था। नाउ अप्रोप्रिएट एक्शंस बट इन द कोर्ट्स व्यू नाउ द चार्ज शीट दैट इज द फाइनल रिपोर्ट स्पेसिफाइड बाय द कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर ऑफ 1973 इज ऑन अ फुटिंग डिफरेंट फ्रॉम द FIR एंड हैंस कैन नॉट बी शेयर्ड विद एनीवन अदर देन द एक्यूज्ड एंड द विक्टिम। This was presumably because of charge sheet was a comprehensive account of crime in question and a vital information such as a list of prosecution witness and documents in support of the investigating officer's conclusion. Though such material would become public knowledge during the trial, in the top court's view, any actions to part with detail contained in these documents even before a trial begins would be determined to the accused and the victim. The court has observed the open publicity to what is contained in the final report is not within the scheme contemplated by the Code of Criminal Procedure. Okay. Time has changed. Okay. We are now a long way from the early days of the constitution when confidently was the mantra in every aspect of judicial confidentially was the mantra in every aspect of the judicial activity. Court then were a sacrosanct institution, theek hai na, where none of their actions was open to criticism or any kind of scrutiny. The slightest criticism of judicial decisions stood a fair chance of inviting contempt and punishment. We now have a situation where judges are often criticized in the media for their judicial decisions.
that were unconventional and not in line with the popular expectations. We have even seen a judge's personal life being subjected to public debate. It is against this backdrop that the Supreme Court decision to keep charge sheets away from the public knowledge could be disapproved by those who are constantly pushing to expand the frontiers of the judicial reticence. ठीक है, in my view, here we are going to get the view of the editor. In the view of editor, sharing a charge sheet with the public on demand is very much in order. While it need not necessarily to be posted on the website of the court concerned, public interest dictates a positive response to a request to pursue its contents. Okay, it is true that vested interest in leaks with the accused might engage in finding loopholes in the charge sheet with a view to undermining the prosecution case, but this is no reason to prevent members of public from wanting to have a look on the charge sheet before commencement of the trial and be denied an opportunity to evaluate the quality of an investigation. Instead, the prospect of critical analysis by a rank outsider has the potential to enhance the soundness of the investigation and prevent tendentious prosecution against the innocent individuals not based on facts. We know how some investigations are malicious and prejudiced due to extraneous considerations. A trial court will actually benefit from outsider scrutiny of the prosecution case if a charge sheet is made available to the lay of the public. अभी तो एडिटर ये कह रहा है कि ये कोई इसमें कोई गलत नहीं है कि हम पब्लिक करें डॉक्यूमेंट्स को रिलेटेड टू क्रिमिनल सेल्फ. ठीक है, अगर कोई आउटसाइडर आता है, वो कोई अपने जजमेंट्स देता है, क्या अब तो वो सही निकल जाए. ठीक है ना, इट विल हेल्प इन द इन्वेस्टिगेशन. सो सेज द एडिटर, अ लॉस्ट चांस. सुप्रीम कोर्ट्स ऑर्डर इज अ वेक अप कॉल टू ऑल इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज इंक्लूडिंग CBI which have often been assailed by courts for delay in filing a charge sheet or the poor quality of investigation. Court scrutiny is a good feature in India's criminal justice system. कौन सा फीचर है? Court scrutiny, okay? That reasonably ensures that false prosecution of an innocent individual is only an aberration and not a rule. ठीक है, a chance for well-meaning members of the public to study a charge sheet, at least in important cases before a trial begins, will only ensure that prospects of loosely framed charge sheets will be fewer in numbers. A chance for well-meaning members of the public to study a charge sheet, at least in important cases before a trial begins, will only ensure that prospects of the loosely framed charge sheets will be a fewer in the numbers. ओके, सो ये पहला एडिटोरियल रिलेटेड टू श्रीलंका पॉलिटिकल हिस्ट्री था. ठीक है ना, और 4 फरवरी 1948 को श्रीलंका इंडिपेंडेंस डे मनाया जाता है. और दिस वन इज़ बीइंग द स्क्रूनिटी रिलेटेड टू द केस. अपोजिशन परसिस्ट विद इट्स डिमांड फॉर प्रोविनर डाड़ी. बहुत कम ही आर्टिकल होता है जो कि रिलेवेंट होते UPSC से. मेन एडिटोरियल ही होता है यार. इंडियाज कंपनीज आई ड्रॉप लिंक्ड विद 55 एडवर्स इवेंट्स इन द US. इंडिया टू शोकेस सक्सेस इन रूरल एंड आर्कियोलॉजिकल टूरिज्म एट G20 मीटिंग. ठीक है, तो इधर अ व्यू ऑफ नागालैंड कोनमा विलेज विच विल बी शोकेस्ड एज ए मॉडल फॉर इको टूरिज्म. ठीक है, कौन सा विलेज है, प्लीज़ नोट ऑन गाइज. ठीक है ना, कौन सा विलेज है, नागालैंड्स का कोनुमा विलेज. ये शोकेस किया जाएगा इन द G20 मीटिंग एज अ मॉडल ऑफ इको टूरिज्म. ओके, तो अच्छी बात है. कौन से विलेजेस हैं, लादपुरा खास विलेज. ठीक है ना, पहला विलेज कौन सा है, लादपुरा खास विलेज. दूसरा है कोनमा विलेज ऑफ नागालैंड. ठीक है ना, एंड हेरिटेज साइट लाइक धोलावीरा विल बी शोकेस्ड एज सक्सेस स्टोरीज ऑफ रूरल एंड आर्कियोलॉजिकल टूरिज्म बाय इंडिया ड्यूरिंग द फर्स्ट टूरिज्म वर्किंग ग्रुप मीटिंग ऑफ द G20 नेशंस
एट बी नेशंस टू बी हेल्ड एट द रन ऑफ कच्छ, ठीक है ना। जो पहली मीटिंग होगी उसमें लदपुरा खास, जो कि मध्य प्रदेश का विलेज है, कोनुमा विलेज नागालैंड का, ठीक है ना। और कुछ वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स लाइक धोलवीरा शो केस की जाएंगी एज अ आर्कियोलॉजिकल टूरिज्म डेस्टिनेशंस, ठीक है ना। ओके, यूके मैन एडमिट्स ट्रेजर ओवर क्रॉसबो प्लॉट अगेंस्ट क्वीन। अ मैन हु वाज अरेस्टेड ऑन द ग्राउंड्स ऑफ विंडसर कैस्टल विद अ लोडेड क्रॉसबो प्लेडिंग गिल्टी टू ट्रीजन ऑन फ्राइडे फॉर प्लानिंग टू अटैक क्वीन एलिजाबेथ सेकंड जसवंत सिंह चाले। मतलब बंदूक से नहीं लोडेड क्रॉसबो मारता, वाह भाई वाह। So this is all guys from this side. Very few articles are being relevant for UPSC in today's newspaper. ठीक है ना। एंड द रेस्ट विच इज बीइंग इंपॉर्टेंट इज द एडिटोरियल, आई हैव डिस्कस्ड इट प्रॉपरली। द फर्स्ट वन इज रिलेटेड टू द श्रीलंकन हिस्ट्री, ठीक है ना। एंड नोट डाउन गाइज, श्रीलंकन इंडिपेंडेंस डे इज बीइंग सेलिब्रेटेड एट द 4th फरवरी ऑफ 1948, ठीक है। एंड द सेकेंड एडिटोरियल इज बीइंग रिलेटेड टू द ट्रांसपेरेंसी ऑफ द सुप्रीम कोर्ट इन द क्रिमिनल केसेस, ठीक है। सो दिस इज ऑल फ्रॉम दिस साइड द एडवर्स। We'll meet tomorrow on the 5th February with a new newspaper, with a new analysis, with a deep analysis, ठीक है ना, with the analysis which are being, with the analysis of articles which are relevant for the UPSC itself. Till then, bye, love you all guys, ठीक है ना। और हाँ, सब्सक्राइब करके जाना, ठीक है भाइयों। और कोई भी दिक्कत है बताना। एंड यस, बाय बाय।